मैं रूबाई। वेलकम टू माय चैनल DIY कस्टम विद RDN। ये मेरा यूट्यूब प्लेटफॉर्म में पहला वीडियो है जो मेरा आर्ट सप्लाई एंड ड्राइंग मटेरियल है वो सब अनबॉक्सिंग करके आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं अनबॉक्सिंग करके। ये है फाइबर कैसल का मार्कर जो कनेक्टर पेन कहलाते हैं। ये रहा फाइबर कैसल का 25 कनेक्टर पेन्स। ये रहा परमानेंट मार्कर जो अमेज़न से परचेस किया था। ये 24 कलर में अवेलेबल है। देखो ये सब 24 कलर में अवेलेबल है परमानेंट मार्कर। और ये तो क्ले है, ये मोल्डेड क्ले। और ये रहा शार्पी का परमानेंट मार्कर जो अमेज़न में अवेलेबल है। 24 का सेट है ये है कैमलिन का ब्रश पेन। जो ये कैमलिन का ब्रश पेन डूडल वूडल बनाने के लिए। ये प्लेट कलर करने के लिए, मिक्सिंग वगैरह सब कुछ करने के लिए। और ये रहा कैनवास जो 40 × 50 सेंटीमीटर का है साइज कैनवास। ये रहा कुछ कटर, कोई भी अच्छी वाली स्टेशनरी शॉप में मिल जाएगा। 10 रुपये वाली कटर। ये है कैलीग्राफिक पेन आर्ट लाइन का। ये क्लासमेट का ऑक्टेन कलर ब्रश विद गोल्ड एंड सिल्वर। ये भी सेम चीज है, ग्लिटर जेल। ये है एक्रिलिक जेल मीडियम। ये है टेक्सचर वाइट। ये है ब्रश पेंट करने के लिए। ये भी एक ब्रश है। ये चारकोल का कॉम्प्रेस्ड चारकोल का, ये डार्क होता है। ये भी चारकोल का एक पेंसिल है। सिक्स शेड में अवेलेबल है। ये आर्ट लाइन का है स्केच पेंसिल। ये बहुत ही गजब का चीज़ है। फेबर कैसल का स्केच पेंसिल है। ये भी चारकोल पेंसिल है ब्लैक वाला। ये रही वार्निश ऑयल और एक्रेलिक पेंट के लिए। ये रहा टेबल टॉप मेरा।
ये भी कुछ फ्लैट ब्रशेस है। ये रहा मैकेनिकल पेंसिल जो 0.5, 0.7 और 0.9 में कॉम्बो है। ये रहा एक्रेलिक ट्यूब टाइटेनियम वाइट। ये है इरेज़र, बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है। ये भी एक्रेलिक का ट्यूब है। सब एक्रेलिक कलर वैरायटी शेड में है सब। ये भी एक्रेलिक कलर है, मेटालिक वाला। ये नियॉन कलर, ये भी एक्रेलिक कलर का है। ये पर्ल वाला, पर्ल कलर 6, एक सेट में 6 कलर है। और ये रहा पायलट का पेन। ये भी एक मैकेनिकल पेंसिल है। ये भी पायलट का माइक्रोन पेन। ये डोम्स का कलरिंग पेंसिल है। ये फेबर कैसल का। ये परमानेंट मार्कर वाइट, ब्लू, ग्रीन, ब्लैक और रेड में। नेल पॉलिश रिमूवर पेंट करने के लिए। मास्किंग और डबल टेप है। ये रहा मेरा पेन नाइफ सेट। ये रहा पेन नाइफ का सेट, अमेज़न से परचेज किया था। ये भी एक एक्रेलिक कलर का शेड है, 12 शेड वाला एक्रेलिक कलर। यही था मेरा आर्ट का, ड्राइंग और आर्ट सप्लाई का कलेक्शन जो आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन भी प्रेस कर देना। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।